السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ایمان عربی زبان کا لفظ ہے. اس کا مادہ حمزہ میم اور نون ہے جس سے امن کا لفظ بنتا ہے. اس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ امن کا کسی خوف سے محفوظ ہو جانا, دل کا مطمئن ہونا, اور انسان کا خیر و عافیت سے ہمکنار ہونا, اس کو امن کہتے ہیں. لسان العرب نے یہی معنی بتائے ہیں. تو گویا ایمان اپنے معنی اور مفہوم کے اعتبار سے امن, امانت اور بھروسے پر دلالت کرتا ہے. ایمان کا لفظ, یہ آپ کی کتاب سے میں پڑھ رہی ہوں, آپ ساتھ ساتھ فالو کیجئے. ایمان کا لفظ بطور فعل لازم استعمال ہو. فعل لازم پڑھا آپ نے گرامر میں, جو مفعول کو طلب نہیں کرتا, تو اس کا معنی ہوتا ہے امن پانا. اور جب یہ فعل متعدی کے طور پر آئے تو اس کا معنی ہوتا ہے امن دینا. واضح؟ دینا یعنی کسی اور کو دینا ہے. متعدی یعنی متعدی کا مطلب تعدی سے, اتعدی کا مطلب زیادتی, یعنی آگے ایکسٹرا بھی مانگ رہا ہے کہ کس کو دینا. پانا کا مطلب پانے والے نے پا لیا, پا لیں. ایمان کی ضد کیا ہے, اپوزٹ کیا ہے؟ کفر. تو اہل علم کا اجماع ہے کہ ایمان سے مراد تصدیق ہے. علامہ راغب کہتے ہیں الایمان هو التصدیق الذی معه امن. ایمان وہ تصدیق ہے جس کے ساتھ امن ہو. تو ایمان جو ہے, الایمان لغتن التصدیق والاقرار. لغت میں ایمان کا معنی تصدیق اور اقرار کرنا ہے. اچھا, تصدیق کا کیا معنی ہے؟ تصدیق کا لفظ کس سے نکلا؟ ہر لفظ پہ غور کیجئے. صدق سے. صدق کس کو کہتے ہیں؟ سچائی کو. یعنی کسی کی بات کو سچا مان لینا, ٹھیک ہے, اس کی تصدیق کرنا, یعنی اس کی بات کو سچ ماننا, کسی کے اعتماد پر اس کی بات کو یقینی طور پر مان لینا کہ یہ بالکل صحیح ہے. جیسے یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اپنے باپ یعقوب علیہ السلام کو کہا تھا وَمَا أَنتَ بِمُؤْمِنِ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ, آپ تو ہم پر یقین کرنے والے نہیں, آپ تو ہماری تصدیق کرنے والے نہیں, خواہ ہم کتنے سچے ہوں, یعنی آپ ہماری بات سچ نہیں مانیں گے. تو تصدیق کیا ہے؟ کسی کی بات کو سچ مان لینا. واضح؟ صرف لکھتے نہیں چاہیے, کانسیپٹ سمجھ لیجیے کہ کہا کیا جا رہا ہے. سورۃ توبہ میں آتا ہے یؤمن باللہ ویؤمن للمؤمنین, وہ اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور اہل ایمان پر اعتماد کرتا ہے, یعنی اللہ کی بات کو بھی سچ مانتا ہے اور ایمان والوں کو بھی, وہ ایمان والوں پر بھی ٹرسٹ کرتا ہے. تو یہاں ایمان تصدیق کے معنوں میں لیا گیا ہے, ٹھیک ہے. یعنی ہم ترجمے میں تو بس ترجمہ کر دیتے ہیں ایمان لایا, آمنا ایمان لایا, کیا مطلب ہے ایمان لایا کا؟ کیا مطلب؟ یعنی اس کی بات کو نمبر ون سچ مان لیا. تو سب سے پہلی بنیادی چیز ایمان میں کیا ہے؟ تصدیق, سچ ماننا. کسی چیز کے بارے میں ٹھوس عقیدہ رکھنا جس میں کسی شک کا کوئی عمل دخل نہ ہو اور نہ ہی اس میں کسی دوسری چیز کا امکان ہو, بلکہ وہ اس چیز پر اس طرح ایمان اور یقین رکھتا ہو جیسے اسے سورج نکلنے کا یقین ہوتا ہے, یا سورج کو دیکھ کر اسے سورج کہنے کا یقین ہوتا ہے کہ یہ سورج ہی ہے, کچھ اور نہیں ہے, اور اس یقین میں اسے کوئی شک نہیں ہوتا. یعنی ٹھوس اقرار, سالڈ افرمیشن. اور جب کوئی کسی کی بات کو سچ مان لیتا ہے تو پھر اگلا سٹیپ کیا ہوتا ہے؟ عمل. اس کے مطابق پھر وہ اپنا رویہ اسی کے مطابق پھر اپنا وہ رویہ اختیار کرتا ہے جو بھی وہ کرتا ہے, یعنی قبول کرنے اور فرما برداری کرنے کی طرف اس کو لے جاتا ہے. تو ٹھوس ایمان کیا ہے؟ جو کچھ اللہ کی شریعت میں آیا ہے, جو کچھ اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے, اس کو قبول کیا جائے اور اس کے لیے مکمل طور پر فرما برداری کی جائے. مومن اور منافق میں کیا فرق ہوتا ہے؟ سوچیے, غور کر کے جواب دیجئے. مومن اور اب آپ ٹرمینالوجی اور رٹی ہوئی باتیں بالکل ایک طرف رکھیے, سوچیے فرق کس چیز کا ہوتا ہے؟
मोमिन क्या करता है, मान लेता है, लेकिन क्या मान लेता है, अल्लाह और उसके रसूल की बात को सच मान लेता है कि अल्लाह ताला भी हक है, उसका कौल भी हक है, आखिरत हक है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक है। वो दुआ पढ़ी है ना आपने, ये हक क्या क्या मतलब होता है, हकीकत है, सच है। मुनाफिक कब होता है इंसान, या मुनाफिक का फर्क क्या होता है? ऊपर से तो वो भी कह रहा होता है मैं मुसलमान हूं, शक, यस, तुम लम यरताबू, मोमिन शक नहीं रखता, शक से पाक होता है। मोमिन को अल्लाह की जात पर, उसकी बात पर यकीन होता है, जबकि मुनाफिक को शक होता है, अल्लाह पर, उसकी बातों पर, उसके वादों पर यकीन नहीं होता कि ये जो मैं कहा जा रहा है कि मैं तुम्हारी दुआ सुनता हूं, तो उसको शक होता है, नहीं पता नहीं सुनता कि नहीं सुनता, कबूल करता हूं, उसे शक होता है, पता नहीं कबूल होगी कि नहीं। फिर इसी तरह आखिरत है या नहीं, शक होता है उसको, पता नहीं जन्नत मिलेगी या नहीं, जन्नत है या नहीं, ऐसे ही तो नहीं बातें की गई, ये शक होता है, ये मुनाफिक होता है। जो साहिब ईमान होता है उसको किसी किस्म का शक नहीं होता। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही थुम्मा लम यरताबू वजाहदू बिअम्वालिहिम व अन्फुसिहिम फी सबीलिल्लाह उलाइका हुमुस सादिकून। ये सूरतुल हुजरात की आयत नंबर 15 है। इसका मतलब है बेशक मोमिन तो वो लोग हैं जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए, फिर वो शक में नहीं पड़े, और उन्होंने अपने मालों और अपनी जानों से अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया, यही लोग सच्चे हैं। अब यहां मोमिन की तारीफ क्या बताई गई कि उन्होंने क्या किया, मान लिया अल्लाह और उसके रसूल, फिर शक नहीं किया। यानी एक तरफ अफर्मेशन, दूसरी तरफ नगेशन, किस बात की तस्दीक की कि अल्लाह और उसके रसूल जो कहते हैं वो है भी और जो सच है, और दूसरी तरफ फिर शक नहीं है किसी किस्म का। लिहाजा उनका अमल क्या था, अपनी जान भी दी, माल भी दिया। कल भी हमने ये बात पढ़ी थी ना कि जैसा ईमान होगा ना वैसा ही अमल होगा। आला दर्जे का ईमान, आला दर्जे का अमल, कमजोर ईमान, कमजोर अमल। सूरत अल हदीद में आता ना कि जब मुनाफिकीन का नूर छिन जाएगा क़यामत के दिन, तो वो कहेंगे, अब ईमान वालों को आवाजें देंगे, अपने रिश्तेदारों को, अपने दोस्तों को, युनादूनहुम अलम नकुन माअकुम قالوا بلا ولكنكم فتنتم انفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الاماني حتى جاء امر الله وغركم بالله الغرور। वो उन्हें आवाज देंगे, क्या हम तुम्हारे साथ नहीं थे, यानी दुनिया में इकट्ठे नहीं रहते थे? वो कहेंगे क्यों नहीं, लेकिन तुमने अपने आप को फितने में डाला, तुम इंतजार करते रहे, तुमने शक किया, झूठी आरजुओं ने तुम्हें धोखा दिया, यहां तक कि अल्लाह का हुक्म आ गया और इस दगाबाज यानी शैतान ने तुम्हें अल्लाह के बारे में धोखा दिया। तो ये वाज़े फर्क है मोमिन और मुनाफिक में। तो मोमिन कौन है, जो तस्दीक करता है। तो इस्तिलाही माना क्या है फिर ईमान का, शरई इस्तिलाह में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए, ये आपका लिखा हुआ किताब में, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए अल्लाह की तरफ से आए हुए अहकाम का जबान से इकरार, दिल से तस्दीक और आजा से अमल करने का नाम ईमान है। दिल से तस्दीक नंबर वन ले आइए, जबान उसके बाद आती है, और फिर आजा से अमल। जरा सब पीछे को एरो दे दें इसको। तो शरई माने में फिर क्या चीज है, खुलासा क्या है कि जाहिरी और बातनी तौर पर तस्दीक करना। तो ईमान की फिर तारीफ क्या बनती है, इकरारुल कल्बी अल मुस्तलजमी लिल कौली वल अमल, दिल की ऐसी तस्दीक जिसका इकरार किया जाए जबान से और जिसके मुताबिक अमल किया जाए। तो ईमान तीन चीजों को इन्वॉल्व करता है, दिल, जबान और अमल, ठीक है, तीन चीजें इसमें आ जाती हैं। दिल में सच्चा माना जाए, कोई शक ना हो, जबान भी वही कहे जो दिल में है। मुनाफिक का क्या फर्क होता है, दिल में कोई, जबान पे कुछ, वो फर्क ना हो। और तीसरा यह कि फिर उसके मुताबिक अमल भी हो। तो मुनाफिकीन का अमल क्या था, नमाज पढ़ते थे तो कैसे, आखिरी वक्त में सुस्ती के मारे, दिखावे के लिए, अल्लाह को कुछ याद नहीं करते थे, तो ये नफाक था। और मोमिन
इसके बिल्कुल बरक्स थे। इस मेयार पर हम अपने आप को भी परख सकते हैं। तो ईमान में तस्दीक भी शामिल है, इकरार भी शामिल है, अमल भी शामिल है। ठीक है, दिल में तस्दीक, जबान से इकरार, बोलना भी जरूरी है और उसके मुताबिक अमल। और अमल इसलिए क्योंकि ईमान से मुराद हर उस बात को मानना है जो अल्लाह और उसके रसूल ने हमें पहुंचाई है। अल्लाह और उसके रसूल ने जो कुछ हमें दिया है ना, वो सिर्फ खबरें नहीं है, हमें कुछ इंफॉर्मेशन नहीं पास ऑन की, क्योंकि तस्दीक सिर्फ खबर की होती है। हमें हुक्म भी दिए गए हैं, दिए गए ना, तो खबर की तस्दीक करनी है और जो अहकाम हमें दिए गए हैं उनको मान लेना है और उनके मुताबिक अमल करना, इसको कहते हैं ईमान। सूरत अल बकरा में आपने पढ़ा कि अल्लाह ताला ने नमाज को ईमान कहा है। वमा कान अल्लाह लियुदिया ईमानकुम, तहवील किबला के सिलसिले में आयत नाजिल हुई थी ना, अल्लाह हरगिज ऐसा नहीं कि तुम्हारे ईमान को जाया कर दे। वहां ईमान का तर्जमा नमाज किया गया है, यहां ईमान से मुराद नमाज है। यानी जो नमाजें सहाबा ने बैतुल्लाह को काबा बनाने से पहले पढ़ी थी, उन तमाम नमाजों को अल्लाह ने ईमान करार दिया। हालांकि वो तो नमाज थी, सलातकुम का लफ्ज आना चाहिए था, लेकिन ईमान का लफ्ज ला के क्या बता दिया गया कि अमल ईमान के अंदर दाखिल है। वाज़े? तो ईमान तीन चीजों के मजमुए का नाम है, एतकाद, कौल, अमल, या तस्दीक, कौल और अमल। एतकाद का ताल्लुक दिल में उन बातों को तस्लीम करने से है जो छह बातें हमें ईमान की तफसील में बताई गई। कौन सी छह बातें ईमान की ईमान की तफसील में? आमंतु बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिरी वल कद्री खैरिही व शर्रिही। ठीक है, ये हो गया, छह बातें हो गई। इनका, इनके ऊपर एतकाद भी, यकीन भी, इकरार भी, और फिर आगे अमल भी। कौल का ताल्लुक जबान से होता है, कौल किसको कहते हैं, जो हम बोलते हैं। और अमल का ताल्लुक दिल से भी है और जवारे से भी है। आमालुल कुलूब का पढ़ा ना आपने, आमालुल कुलूब, तो दिल से उन आमाले कुलूब का ताल्लुक है जो बयान किए गए। और जवारे में जबान का इकरार भी आ गया और आजा से इबादत करना भी आ गया। ठीक है, नहीं समझ आई? दिल की तस्दीक या एतकाद में तो क्या आ गया, उसको सच मानना, ईमान का पहला दर्जा आ गया। और फिर जवारे यानी उसमें जबान भी आ गई और आजाब भी आ गए, और फिर अमल, अमल में क्या आ गया, अमालुल कुलूब भी आ गया और अमालुल जवारे भी आ गया। तो ईमान जो है वो सिर्फ तस्दीक और इकरार का नाम नहीं है बल्कि अमल बजा लाने का नाम भी है। तो मुराद ये है, आपकी किताब में मौजूद है ये, तो मुराद ये है कि ईमान सिर्फ तस्दीक और इकरार का नाम नहीं बल्कि ईमान दिल की तस्दीक, जबान से इकरार और फिर उसके मुताबिक अमल बजा लाने का नाम भी है। अगर कोई शख्स ये कहे मैं अल्लाह को मानता हूं, नबी को मानता हूं, फरिश्तों को मानता हूं, मगर दिल में शक रखता हूं, तो उसका ईमान शुमार नहीं होगा। ठीक है, इसी तरह सिर्फ जबान से या दिल से मान लेना काफी नहीं कि मैं अल्लाह और रसूल को मानता हूं, बल्कि जो उनके अहकामात पर अमल करता है वही मोमिन है। हमारी अक्सरियत का हाल क्या है, हम अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह की नहीं मानते। ठीक है, रसूल को मानते हैं लेकिन रसूल की नहीं मानते, तो ईमान क्या हो गया, नाकिस। वाज़े? कामिल ईमान ना हुआ ये। कामिल ईमान कब होगा, जब उनको भी मानेंगे और उनकी बात भी मानेंगे। ये याद रखिए, सच्चे मोमिन कौन है, जो अल्लाह को मानते हैं और अल्लाह की बात भी मानते हैं। तो सिर्फ अल्लाह और रसूल को मान लेना काफी नहीं जब तक उसके मुताबिक अमल नहीं होता, क्योंकि ईमान अमल का नाम भी है।
तो पूरे दीन को मानना जरूरी है, जो कुछ भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं, खा वो खबरें हैं खा अहकाम हैं, इन सब को खुशी से मानना। एक और बड़ी अहम बात है, सिर्फ मानना नहीं खुशी से मानना, ना शक हो ना खलिश हो ना कोई दिल गिरफ्तगी हो ना ही दिल के अंदर कोई नाराजगी हो। ये कहना कि मेरे अल्लाह का हुक्म सर आंखों पर दिलो जान हाजिर है उसके लिए, ऐसा शख्स मोमिन होता है। कुरान मजीद में आता है ना, फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम थुम्मा ला यजिदू फी अन्फुसिहिम हरजम मिम्मा कज़ैता व युसल्लिमू तस्लीमा। क्या मतलब है इसका? फला बस नहीं, व रब्बिका कसम है तेरे रब की, ला युमिनूना ये ईमान नहीं लाएंगे या ईमान वाले नहीं होते, हत्ता युहक्किमूका यहाँ तक कि आपको मुनसिफ बनाए, फीमा शजर बैनहुम उस मामले में जो इनके दरमियान इख्तलाफ हुआ है, तो फिर मान उसके बाद जज बनाने के बाद हकम बनाने के बाद तुम मलाय जिदूफी अनफुसेम हरजन ये अपने दिलों में किसी किस्म की तंगी ना पाए, मिम्मा कदईता उससे जो आप फैसला करें, वो यसलिम तस्लीमा और पूरी तरह सरे तस्लीम खम कर दें। ये होता है ईमान, इसके बगैर फलायु फला व रबी का लायु अल्लाह सुबहान तआला कसम खा के कहते हैं तेरे रब की कसम मोमिन ही नहीं है जिनके अंदर ये बात नहीं। अब हम अपने आप को परखें, अकीदा इसलिए नहीं हम पढ़ रहे कि कोई फलसफे बहसें करनी हमने, बल्कि कुरान सुन्नत, जैसे कल मैंने बार बार ये कहा कि कुरान सुन्नत की रोशनी में हमने देखना है कि असल ईमान किसको कहते हैं, अकीदा किसको कहते हैं और हमने करना क्या। अब हम सब जायजा लें अपना कि वो कौन से अहकामात हैं जो हमें कबूल ही नहीं, वो कौन से अहकामात हैं जो हमें बड़े मुश्किल लगते हैं और हम उस पर दिल गिरफ्तार भी होते हैं। याद रखिए ईमान तो ऐसी चीज होती है जो दिल में रच बस जाती है, जिस्म और जान का हिस्सा बन जाती है। हमारा एक जिस्म है ना ये, और एक हमारी रूह है, हम सब मानते हैं ना, रूह है तो हम जिंदा है, नहीं है तो गए खत्म। तो रूह क्या है कुरान की रोशनी में बताइए मुझे, रूह क्या है? यस अलूनका अन रूह कुल रूह मिन अम्र रब्बी, रब का हुक्म है, हुक्म है ना। तो ये जो अहकामात है कुरान के ये क्या है? ये भी हुक्म है। इस रूह की गिजा, इस हुक्म की गिजा उस हुक्म में है। जब तक इसको वो नहीं मिलेगा जो इसके रब ने इसको दिया है, कभी भी सुकून नहीं पा सकते आप, कभी भी अमन में नहीं हो सकते, आपका ईमान नहीं पूरा हो सकता, आपका ईमान के तकाजे नहीं पूरे हो सकते। अल्लाह खालिक है हर चीज का और उसी ने ये दीन हमारे लिए भेजा है, वो सबसे ज्यादा जानता है कि हमें क्या फिट आता है, हमारे लिए क्या फायदे की चीज है। अगर हम उसको मान लेंगे, उस पर इतमाद कर लेंगे, एतकाद रखेंगे, उसके मुताबिक खुद को तब्दील करेंगे, तो दुनिया में भी सुकून पाएंगे और आखिरत में भी। और अगर उस पर राजी नहीं ना, रजी तो बिल्ला ही रब व बिल इस्लाम दीन व बे मोहम्मद नबिया, तो फिर सिर्फ रटा रटाया कलमा पढ़ लेने से बात नहीं बनती। अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, सही बुखारी की है ये रिवायत, कि हिरकल ने उनसे कहा मैंने तुमसे दरियाफ्त किया था कि उसके यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार तरक्की पजीर हैं या रूब इन्हितात हैं, यानी बढ़ रहे हैं कि घट रहे हैं, तो तुमने बताया कि वो दिन ब दिन ज्यादा होते जा रहे हैं। यकीनन ईमान का मामला इसी तरह होता है यहां तक कि वो पाया तकमील को पहुंच जाए, वकदालिकल ईमान हत्ता यतिम्मा। फिर मैंने तुमसे पूछा कि उसके पैरोकारों में से कोई दीन में दाखिल होने के बाद उसे बुरा समझते हुए मुर्तद भी हो जाता है, तो तुमने जवाब दिया नहीं, जो एक दफा जाता है बस उन्हीं का हो जाता है। तो कहने लगा और ईमान का यही हाल होता है, वकदालिकल ईमानु हीना तुखालितु बशाशतुहुल कुलूबा ला यस्खतुहु अहदुन, जब उसकी बशाशत उसकी खुशी दिलों में सरायत कर जाती है तो फिर कोई शख्स उससे नाराज नहीं होता, यानी फिर उससे मुराद ये कि उस ईमान से कि मैं ईमान क्यों लाया, उसे कोई रिग्रेट्स नहीं होते, वो एक ऐसी खुशी होती है कि इंसान उस लज्जत और उस हलावत को महसूस करता है। हम सबको देखना चाहिए कि क्या हमें ईमान की हलावत और लज्जत महसूस होती। इसको आप अपने अमल से परख सकते हैं ना कि किस अमल पर कितनी खुशी होती है,
मसलन अजान होती है तो अब आप काम कर रहे हैं, आप आराम कर रहे हैं, अब आपको उठना है, आपका जिस्म तो रिएक्ट कर रहा है ना, करता है ना जिस्म रिएक्ट। लेकिन कभी ऐसा हुआ कि नमाज पढ़ के आपको रिग्रेट हुआ कि ऐसे पढ़ी? नहीं होता ना। क्यों क्यों नहीं होती रिग्रेट? क्योंकि वो आपकी जरूरत है ना, रब का हुक्म है ना। तो रब ये यही तो ईमान सिखाता है कि रब का हुक्म मान के इंसान को खुशी होती है, चाहे जिस्म और दिल जो है वो उसका इनकार कर रहा हो, सेटिस्फेक्शन का एहसास होता है। फिर आप देखिए, मसलन कोई जरूरतमंद सामने आ गया, आपकी अपनी भी कुछ जरूरत थी लेकिन आपने उसकी जरूरत को तरजीह दी, आपने उसको अपने माल में से कुछ निकाल के दे दिया, आपका तो हो गया खसारा। लेकिन दिल को खुशी होती है ना, हालांकि आपका नुकसान हुआ है। अजीब बात है, जिन चीजों पे नुकसान हो रहा है उस पे दिल खुश हो रहा है। तो ये ईमान की बशाशत अंदर आई हुई है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। और जब ईमान नहीं होता ना, तो फिर आप किसी के साथ भला करके फिर आप एहसान भी जताने लगते हैं और रिग्रेट भी करने लगते हैं, इसका ये तो मैं ना ही करती तो अच्छा था। नेकी का काम करके, दीन का काम करके फिर आपको इत्मीनान की बजाय उल्टा ऑब्जेक्शन होने लगती है, वो ईमान की खराबी होती है। दिल बिगड़ता है तो सब कुछ बिगड़ जाता है। तो इस ईमान की हलावत महसूस करने की जरूरत है। ये असल में सोर्स है दिलों के इत्मीनान और खुशी और सुकून का। आज देखें जहनी सेहत के मसाइल कितने बढ़ते चले जा रहे हैं। दुनिया की एक बड़ी आबादी सिर्फ केमिकल्स के ऊपर इन्हिसार कर रही है खुशी तलाश करने का, और ऐसी दवाइयां खाई जा रही है कि जिससे आपके वो हार्मोन्स रिलीज हों, कि जिससे आपको सुकून मिले और आप इत्मीनान में आए। लेकिन अगर आप अल्लाह के हुक्म पर अमल करते हैं तो आपको किसी दवाई की जरूरत ही नहीं होती। सिर्फ वो करते जाएं, चाहे आपके अपने नफ्स के खिलाफ करते जाएं, किसी पर एहसान करना है, किसी की जरूरत पूरी करनी है, किसी को माफ कर देना है। और ये जो माफ करने की बात है ना, ये आप देखिए कि हर रोज छोटी छोटी बातें हो रही होती है ना जिन पे माफ करने की जरूरत होती है। बड़े बड़े मसले कभी कभार पैदा होते हैं, है कि नहीं? लेकिन छोटे छोटे मसले हर वक्त ही कुछ ना कुछ पैदा हुआ रहता है। तो अगर इंसान तगाफुल नहीं बरतता, इंसान इग्नोर नहीं करता, माफ नहीं करता, जाने नहीं देता, छोटी छोटी बातों को राई का पहाड़ बनाता है, हर चीज पे तनकीद, हर चीज की खामी तलाश कर लेना, अपने लिए तो मसला क्रिएट करता है या दूसरों की जिंदगी भी जहन्नम बना देता है। लेट गो, बच्चे ने कुछ खराबी कर दी, लेट गो। हर बात पे क्यों पकड़ते हैं, हर बात पे क्यों पीछा करते हैं? कुछ चीजें होती भी और कुछ नहीं भी होती, उनको भी आप बना लेते हैं और उससे अपनी जिंदगी मुसीबत में डाले रखते हैं। कोई आपसे राजी नहीं, कोई खुश नहीं। किसी बंदे से पूछे वो आपसे खुश है, राजी है? क्यों? इसलिए कि आपके अंदर वो क्वालिटी नहीं है। लेकिन अगर आपके अंदर ईमान है और आपको मालूम है कि मेरे मेरी तरफ से किया हुआ एहसान और मेरी तरफ से किया हुआ दरगुजर, इसका रिवार्ड अल्लाह के पास है, तो अल्लाह ताला आखिरत में देते, दुनिया में भी देता है आपको इत्मीनान कल्ब और सुकून। कुरान मजीद पढ़ते हुए जरूर गौर कीजिए कि अल्लाह ने सुकून किन किन चीजों में रखा है। कोई आयत याद आ रही किस चीज? वो इत्मीनान है, ठीक है। मसलन अल्लाह ताला ने वजाल लैला सकनन, रात को बाइस सुकून बनाया है ना। जो लोग रात को सोते नहीं हैं, जागते हैं और गलत चीजों में सुकून ढूंढते हैं, क्या वाकई वो सुकून पा लेते? फितरत के खिलाफ जाते। कहते हैं कि जो लोग नाइट शिफ्ट पे काम करते हैं वो ज्यादा मेडिकेशन पे होते हैं सुकून पाने की, क्योंकि वो फितरत के अगेंस्ट चल रहे होते हैं, इनका सर्कैडियन रिदम जो होता है वो डिस्टर्ब हो चुका होता है, जहनी मसाइल बढ़ जाते हैं। अच्छा, अल्लाह ने भी को बाइस सुकून बनाया। जो लोग हराम रिलेशनशिप में होते हैं क्या वाकई वो सुकून पाते हैं? वक्ती लज्जत होती है, सुकून नहीं होता, क्योंकि फितरत के खिलाफ। अल्लाह ने हमारे घरों को बाइस सुकून बनाया। जो लोग घरों से बाहर सुकून तलाश करते रहते हैं क्या वो सुकून पाते हैं? नहीं होता। अगर घर जहन्नम बना हुआ है ना, तो बाहर से कोई सुकून नहीं दे सकता आप।
अब इस वक्त आप देखें जो ओवरऑल दुनिया की सिचुएशन है उसमें क्या सूरत हाल है। इन सारी चीजों में जो अल्लाह ने बायस सुकून बनाई थी, हम इन सब के अगेंस्ट जा रहे हैं, है या नहीं? रातों को जागना, हराम रिलेशनशिप्स को कुछ बुराना समझना, शादी के बगैर यानी नाजायज ताल्लुकात का होना, और इसी तरह के। तो कुरान मजीद में जहां भी सकन या सुकून का लफ्ज आप देखते हैं तो वहां आप देखिए कि अल्लाह ने किन किन चीजों में सुकून रखा है, और हमें वो मिल नहीं रहा क्योंकि हम उससे बाहर कुछ तलाश में, अपने नफ्स के पीछे लग गए। घरों में लड़ाई झगड़े, बीवी अच्छी नहीं लगती और औरतों में दिलचस्पी, जी हाँ, अल्लाह का जिक्र छोड़ के गाने और म्यूजिक में सुकून ढूंढ रहे हैं लोग। खुदकुशियां क्यों कर रहे हैं? सुकून के ना होने की वजह से। असल खराबी कहाँ है? ईमान की कमजोरी, ईमान का ना होना, ईमान का मतलब ना समझना। तो किस चीज पे काम करने की जरूरत है? ईमान पर, अकीदे पर, और ईमान की बशाशत दिल में आनी चाहिए। हदीस जिब्रील से ईमान के अरकान की वजाहत यूं होती है, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, एक दिन हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए थे कि एक आदमी आया जिसने इंतहाई सफेद कपड़े पहने हुए थे और जिसके बाल इंतहाई स्याह थे। उस पर ना सफर के आसार थे और ना ही हम में से कोई उसे पहचानता था। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों से अपने घुटने जोड़कर बैठ गया। ये घुटने लिखा हुआ है, इसकी स्पेलिंग ठीक कर ले। घुटने होता है, घुटना होता है, घुटना नहीं होता, ठीक है। और अपनी हथेलियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रान पर रख दी और कहा, फअखबिरनी अनिल ईमान। उसने अपनी हथेलियां कहां रखी? आपकी रान पर, यानी यूं झुक के बैठ गया। कहा, फअखबिरनी अनिल ईमान। काला, अन तुमिन बिल्लाहि व मलाइकती व कुतुबिही व रुसुलिही व यौमिल आखिर व तुमिन बिल कदरी व तुमिन बिल कदरी खैरिही व शर्रिही। मुझे ईमान के बारे में बताइए। आपने फरमाया, ईमान यह है कि तू अल्लाह, उसके फरिश्तों, उसकी किताबों, उसके रसूलों, आखिरत के दिन और तकदीर के अच्छा या बुरा होने पर ईमान रखे। फिर है ईमान कौल और अमल का मजमुआ है। ईमान कौल और अमल के मजमुए का नाम है, ठीक है। ईमान की मशहूर तारीफ यह की गई है, यहां भी अगर आप दिल को भी साथ मिला लें, यानी तस्दीक, कौल और अमल, ठीक है। अल ईमान एतकादुल कल्ब, एतकादुन बिल कल्बी यानी बिल जनानी, व कौलुन बिल लिसानी, व अमलुन बिल जवारिही, वल अरकानी, यजीदु बिताअतिर रहमानी व यनकुसु बिताअतिश शैतानी। ईमान दिल के एतकाद, जबान के इकरार और आजा से अमल करने का नाम है। इसमें रहमान की इताअत से इजाफा और शैतान की इताअत से कमी वाकई होती है। ये रहमान का लफ्ज भी अलिफ के साथ यहां होना चाहिए, उर्दू में ऐसे ही लिखा जाता है वरना रहमान पढ़ा जाएगा, क्योंकि हम इस पे इराब नहीं लगाते ना, खड़ा जबर नहीं लगाते। अब्दुर्रहमान अस्सादी रहमहुल्लाह फरमाते हैं, इनकी तफसीर सादी है, अन्नल ईमान अत्ताम हुवा तस्दीकुल जाज़िमु बिमा अमर अल्लाहु बित्तस्दीक बिही अल मुस्तलज़िमु लिआमालिल जवारिह। बेशक ईमान, ईमान कामिल उन उमूर की तस्दीक जाज़िम, जाज़िम मतलब पक्का, उन उमूर की तस्दीक जाजिम का नाम है जिनकी तस्दीक का अल्लाह ने हुक्म दिया है, जो आजा के अमल का लाजमी तकाजा करता है, यानी अमल का तकाजा है ईमान में। ईमान वही काबिल कबूल है जिसमें अमल शामिल है। तमाम आमाल ईमान ही में, ईमान में ही शामिल हैं। ईमान सिर्फ जबान से कहने का नाम नहीं बल्कि तमाम आमाल उसमें दाखिल है, जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमानं व अला रब्बिहिम यतवक्कलून अल्लज़ीना युक़ीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िक़ून उलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़ा लहुम दरजातुन इंद रब्बिहिम व मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम। बेशक मोमिन तो वो लोग हैं कि जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं। अब क्या हुआ, ईमान कहाँ आ गया?
दिल में, और जब उन पर उसकी आयात की तिलावत की जाती हैं तो वो उनको ईमान में बढ़ा देती हैं, और वो अपने रब पर ही तवक्कुल करती है। तवक्कुल किस चीज का नाम है, किसका अमल है? दिल का। वो लोग जो नमाज कायम करते हैं, ये किस चीज का अमल है? जवारे का। और जो रिस्क हमने उन्हें दिया उसमें से वो खर्च करते हैं, अरकान यानी अमाल जवारे का हाथ से देते हैं। यही लोग सच्चे मोमिन हैं, इनके लिए इनके रब के यहां बड़ा अजर, इनके रब के यहां बड़े दर्जे हैं, मगफिरत और इज्जत वाला रिस्क है। वाज़े? ईमान तो गोया इसमें सारी बातें आ गई, जबान भी, दिल भी, जवारे भी। तो ये मोमिनून हक्का है। वाज़े? सच्चे मोमिन असल में ये है। तो ईमान में अमल शामिल है। इसकी बेहतरीन मिसाल खजूर के दरख्त की है। अगर दीन इस्लाम को एक दरख्त की मानिंद लिया जाए, जिस तरह एक दरख्त की जड़ें, तना और मुतअद्दद शाखें होती हैं, बिल्कुल वैसे ही इस्लाम की बुनियाद भी है, तना भी है और शाखें भी हैं। सही बुखारी की हदीस के मुताबिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से पूछा, मुझे ऐसे दरख्त के मुतल्लिक बताओ जिसकी मिसाल मोमिन की तरह हो और मोमिन की मिसाल उस दरख्त की तरह हो। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि सहाबा ने बहुत सोचा, मेरे जहन में भी आया कि यह खजूर का दरख्त है, मगर मैं अकाबिर सहाबा की मौजूदगी में खामोश रहा। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बताया कि वो खजूर का दरख्त है। अब इसमें मुश्तरक बातें क्या हैं मोमिन और खजूर के दरख्त में? खजूर के दरख्त की जड़ें बड़ी मजबूत होती हैं और ये सीधा ऊपर की तरफ जाता है, इस पर मौसमी असरात नहीं होते। सर्दी हो, गर्मी हो, यह हरा भरा रहता है। आमतौर पर जो दरख्त जमीन पर उगते हैं उनके साथ और भी दरख्त उसकी जड़ों के साथ उग जाते हैं, वो इधर उधर उग जाते हैं छोटे छोटे। कुछ दरख्त उगते ही जमीन के इर्द गिर्द के दरख्तों को अपने अंदर दबा लेते हैं, लेकिन खजूर का दरख्त सीधा ऊपर की तरफ जाता है और अपने तने पे खड़ा रहता है। तो मोमिन भी इसी तरह अपने ईमान में पुख्ता होता है, पक्का होता है। मोमिन पर हवादिस जमाना, मौसमी तगैरात, दुनिया के हालात, जमाने के मद्दोजर, गमी, खुशी, तंगी, आसानी असरअंदाज नहीं होते। वो हर लम्हे अपने रब के अहकाम पर अमल करता है। उसकी नीयत और इरादा सिर्फ रब की रजा होती है। उसका मतमय नजर दुनिया और आखिरत की कामयाबी है। जिस तरह खजूर का दरख्त दूसरों को मगलूब नहीं करता, इसी तरह मोमिन भी अपने इर्द गिर्द रहने वाले इंसानों को कोई नुकसान नहीं देता बल्कि फायदा ही पहुंचाता है। यानी उसकी अपनी खुददारी होती है, एक अपना अपने करने का काम होता है। मोमिन का अकीदा भी मजबूत होता है और उसके अमाल भी आसमान तक जाते हैं। मोमिन के जो समरात होते हैं, ईमान के जो समरात होते हैं, मोमिन के जो अमाल होते हैं अच्छे, दूसरों के लिए जो कुछ वो करता है, दूसरों के लिए वही पसंद करता है जो अपने लिए करता है, इससे पूरी दुनिया फायदा उठाती। सिर्फ इंसान नहीं, दीगर मखलूकात भी फायदा उठाती, हत्ता के समुंदर में मछलियां तक फायदा उठाती, क्योंकि वो सबका खैर खा होता है। तुती उकुलहा कुल्लहीन बिइज़्नि रब्बिहा, हर वक्त फल दे रहा है। क्यों? इसलिए कि वो अपने रब के साथ कनेक्टेड है, ईमान है उसके अंदर, उसका ईमान उसको हर वक्त ये नेकी के काम सुझा रहा है। अच्छा, इसको कैसे समझेंगे हम इस बात को? मसलन एक होता जिक्र की वो किस्म होती है जो सिर्फ जुबान से होती है, एक होती है जो सिर्फ दिल से होती है, और एक वो होती है जो जिक्र जुबान और दिल दोनों से होती है। तो हर वक्त हम जुबान से तो जिक्र नहीं कर सकते, लेकिन दिल में तो अल्लाह को याद कर सकते हैं, जिक्र कर सकते हैं ना दिल में। जिक्र असल में क्या है? जिक्र का माना तज़किरा भी होता है ना। जिक्र कैसे अमल में डलता है? मसलन आप कोई गलत चीज देखते हैं तो आप अपनी नजरें फेर लेते हैं, तो ये क्या है? जिक्र, आपको अल्लाह याद आ गया ना, याद था आपके दिल में, था अल्लाह का जो ईमान था ना, तो उसने आपको रोक लिया। हत्ता कि आप किसी और को गलत करते हुए देखते तो उसको भी रोकने लग जाते हैं, उससे भी आगे जाते हैं, सिर्फ अपने तक नहीं रहते, क्योंकि आप अल्लाह के बंदे हैं। आपको अच्छा नहीं लगता कि कोई भी अल्लाह की नापरमानी करे, और जो कर रहा है उसके बारे में गमगीन होते हैं, दुखी होते हैं, और उसको फेरते हैं वापस असल की तरफ। अच्छा, जैसे दुनिया में वो है ना कि असलुहा साबितुन व फरुहा फिस समा, उसकी शाखें आसमान तक होती हैं, यानी बुलंद सोच का हामिल होता है, और मरने के बाद भी उसकी रूह सीधी आसमानों तक जाती है और चली जाती है, जबकि
गैर मोमिन की रूह ऊपर नहीं जा सकती। फरिश्ते पूछते हैं ये पाकीजा रूह किसकी है, बताया जाता है फलां नेक बख्त की है। उस पर आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, पहले दूसरे तीसरे सातवें आसमान तक, हत्ता के आला इलियन तक उसकी रूह चली जाती है। जबकि दूसरी तरफ मुनाफिक फासिक फाजिर की रूह गंदे टाट में लपेट के ऊपर ले जाई जाती है, उसके लिए कोई दरवाजा नहीं खुलता। फरिश्ते पूछते हैं ये बदबूदार रूह किसकी है, तो ले जाने वाले फरिश्ते कहते हैं फलां बदबख्त नजिस इंसान की। हुक्म होता है इसे नीचे दे मारो, और इसे पटखा दिया जाता है। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हम अपने और बच्चों के ईमान पर काम करें, इस यकीन पर कि ये सच है, जो कुछ कहा गया है यही फायदे का है, यही हमारी जरूरत है, और इसी में निजात है, इसी से दुनिया में भी बुलंदियां और आखिरत में भी बुलंदियां हैं। तो ईमान लाने को सबसे अफजल अमल कहा गया है। अबू हुरैरा से रिवायत है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया अय्युल अमल अफजल, फकाला ईमानुम बिल्लाहि व रसूलिही, पूछा गया कौन सा अमल सबसे अफजल है, आपने फरमाया अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाना। फिर कुरान में नमाज को ईमान कहा गया, अल्लाह ताला का फरमान है वमा कान अल्लाहु लियुदीया ईमानकुम इन्नल्लाह बिन्नासि लरऊफुर रहीम, और अल्लाह ऐसा नहीं कि तुम्हारे ईमान को जाया कर दे, बेशक अल्लाह तो लोगों पर बहुत शफकत करने वाला निहायत रहम करने वाला है, यानी जो नमाजें तुमने बैतुल मक़द्दस की तरफ मुंह करके पढ़ी वो कबूल हैं। इंसान का ईमान ही उसे जिहाद पर उभारता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स अल्लाह की राह में निकला अल्लाह उसका जामिन हो गया। अल्लाह ताला फरमाता है इसको मेरी जात पर ईमान और मेरे रसूलों की तस्दीक ने निकाला है, ये ईमान की वजह से निकला है, मैं जामिन हूं कि या तो इसको सवाब या माल गनीमत के साथ वापस कर दूं या शहीद होने के बाद जन्नत में दाखिल कर दूं। ठीक है, तो ईमान और अमल एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते, अमल ईमान का नतीजा है, यानी यही वो अलामत है जिससे लोगों को किसी के मोमिन होने का इल्म होता है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में मुतअद्दद जगह पर ईमान और अमल साले को साथ साथ बयान किया है। बनू अब्दुल कैस का वफ्द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, जब वो जाने लगे तो आपने उन्हें एक अल्लाह पर ईमान लाने का हुक्म दिया और पूछा क्या तुम जानते हो कि अकेले अल्लाह पर ईमान लाने का क्या मतलब है, वो कहने लगे अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानते हैं। आपने फरमाया अल्लाह पर ईमान लाने का माना यह है कि तुम इस बात की गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, नमाज कायम करो, जकात अदा करो, रमजान के रोजे रखो, माल गनीमत में से खुम्स अदा करो। गोया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान बिल्ला का माना दर्ज बाला आमाल बताकर वाजे फरमा दिया कि ईमान अमल के बगैर नहीं होता। तो इस हदीस से क्या पता चलता है कि आपने ईमान बिल्ला का क्या मतलब बताया, अल्लाह पर ईमान के अलावा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नमाज, जकात, रमजान, ये सब ईमान है। बस आज के दिन में यही कॉन्सेप्ट समझाना मकसूद था कि आमाल ईमान के अंदर दाखिल हैं। ईमान अमल का तकाजा करता है, वो ईमान काबिले कबूल नहीं जिसमें अमल नहीं। जैसा ईमान होगा वैसा ही अमल होगा, कमजोर ईमान कमजोर आमाल, मजबूत ईमान मजबूत आमाल। अल्लाह ताला हमारे ईमानों को मजबूत करे। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।